ऊपर मुंह से आवाज आती है, ओए ओए की आवाज। काय की आवाज? जैसे बुझाता है कि उल्टियाँ हो जाएगी। उल्टी? हाँ, जब भी पूजा करता हूँ तभी उल्टी की तरह आवाज आ जाती है। अभी आपके चरणों में मैं हाथ लगाया तो उल्टी की तरह स्टार्ट हो गई। ये जन्मों के पाप। जैसे ही आप भगवान के पास जाते हो तो कहते उल्टी, उल्टी नहीं, उल्टे गिरे पाप। तो आता तो नहीं है गुरु जी, तो आप बोले थे इसकी बात को कि आप इसलिए जिस बार भगवान का खूब भजन करना, नाम जपना, सारे 2 साल हो गया जपते जपते। जपते रहो। और जपो, अभी तो 2 ही साल हुए हैं। अरे ज्यादा हो रहा है, बीमारी हो जाता है। तो ज्यादा पाप है ना, तो ज्यादा भजन चाहिए।